नमस्कार, टीवी 27 न्यूज देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ ऋषिका जैन। मध्य प्रदेश के पन्ना जिले से एक अच्छी खबर सामने आई है। हिमालय की ऊंची चोटियों को पार करने वाला दुर्लभ प्रवासी पक्षी बार हेडेड गूस पन्ना वनमंडल के हवाई रेंज में नजर आया है। दुनिया के सबसे ऊंची उड़ान भरने वाले पक्षियों में शामिल इस खास मेहमान की मौजूदगी को पवई रेंज ऑफिसर नितेश पटेल ने अपने कैमरे में कैद कर पुष्टि की है। आखिर क्यों इन अप्रवासी पक्षियों ने पन्ना में अपना डेरा बनाया हुआ है, चलिए जानते हैं। यह दृश्य पन्ना वनमंडल के पवई रेंज की सुनेही बीच का है। शांत जलाशय और खुशनुमा वातावरण के बीच एक अनोखा मेहमान दिखाई दिया, बार हेडेड गूस। रेंज ऑफिसर नितेश पटेल के मुताबिक यह पक्षी सेंट्रल एशिया और तिब्बत के ऊंचे पठारों से हजारों किलोमीटर की लंबी यात्रा तय कर भारत पहुंचता है। इसकी सबसे बड़ी खासियत है 29,000 फीट की ऊंचाई पर उड़ान भरना और हिमालय की बर्फीली चोटियों को पार करना। इतनी ऊंचाई पर जहां ऑक्सीजन बेहद कम होती है, वहां भी यह पक्षी अपने स्ट्रॉन्ग बॉडी स्ट्रक्चर की वजह से सक्रिय रहते हैं। विशेषज्ञों का मानना है कि पन्ना का सुहाना मौसम, स्वच्छ जलाशय और शांत वातावरण इन हिमालयी पक्षियों को अट्रैक्ट करते हैं। सुनेही बीट में इनका दिखना इस बात का संकेत है कि यहाँ का पर्यावरण संतुलित और सुरक्षित है। वन विभाग ने इन प्रवासी पक्षियों की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए पेट्रोलिंग बढ़ा दी है। साथ ही आसपास के ग्रामीणों को भी जागरूक किया जा रहा है ताकि इन पक्षियों को किसी तरह का नुकसान न पहुंचे। ये हमारे यहाँ पे पवई वन परिक्षेत्र में सुनेही बीट में एक बंधा है, वहाँ पे बार हेडेड गूज के नाम से एक पक्षी हमने जो है अवलोकित किया है, जो कि मध्य एशिया से बहुत बड़ी उड़ान भर के हिमालय के ऊपर से आता है। अब यूं मान लीजिए कि लगभग 25-26 हजार फीट की ऊंचाई पर भी ये इस कम ऑक्सीजन में भी और एक विषम परिस्थितियों में इतनी लंबी दूरी तय करता है। और हमारे यहाँ का ये जो वातावरण है यह इसके अनुकूल है। और जैसे कि पूर्व में भी अन्य पेंटेड स्टॉर्क और कई प्रवासी पक्षी ही हमारे यहाँ पे देखे गए हैं, तो इससे यही सिद्ध होता है कि यह हमारा जो वन परिक्षेत्र है उसमें आर्द्र भूमि और एक स्वस्थ पारिस्थितिकी तंत्र को लेकर हम आगे बढ़ रहे हैं। और लगातार जो वन विभाग का प्रयास है वह भी इसी क्षेत्र में है कि किस प्रकार से हम इन आने वाले हमारे मेहमानों को एक अनुकूल वातावरण दे सकें। और लगातार वन मंडल दक्षिण पन्ना और समस्त टीम इस क्षेत्र में लगातार प्रयास कर रही है। पन्ना की धरती पर एवरेस्ट के विजेता कहे जाने वाले इस पक्षी की मौजूदगी न सिर्फ वन विभाग के लिए गर्व का विषय है, बल्कि यह यहाँ के स्वच्छ और सुरक्षित पर्यावरण का भी प्रमाण है।